Subscribe to Shemaroo Movies and hit the bell icon to never miss an update. तेरे बस की बात नहीं होए, तू नहीं हो सकता भर्ती। चल आ जा रे पे, चल। ना तेरी बॉडी चौड़ी, ना तू भाग सके, हैं? तू वही काम कर जो तू कर सकता है। तू बकरियां चार था, तू बकरियां चार। सिर्फ भाई बकरियां चारने के लिए नहीं हुआ पैदा मैं। अच्छा, बंदूक उठाई जाएगी तेरे से? बस जल्दी कर जरा दूध भी गढ़ना ना जी यासिर भाई बंदूकें ना वैसे मैंने भी बड़ी उठाई हैं मुजाहिदीनों की अच्छा बन जा फिर मुजाहिदीन अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम ना वो 5 रुपए की गरी थे 10 रुपए का छुआरा दे मुझे पैक करूं तो यो थोड़ो चार तो बशीर कराटी का छोड़ा नहीं इसलिए देर होगी ना के देर ही है तीना 5 मिनट तेरा लगेगा अकाउंट छोड़ गया वो बशीर कराटी का यो नजदीक है तीना तो पाली तीना लेगा यो चाहता तकलीफ है तीना चा चा यो छोड़ा चलो तेरा सामान पैक करूं पैक करके तरमो ले जाइए
جی جی چھٹ کر جلدی کر اچھا تم کاٹ کے رکھ باو سامان تیرو پیک کیا کرنے پے کہ تو یہ لے جا چھوڑ گیا جلدی کر چکا دیتا اگر میں نہ تے ہاں بالکل بالکل تین چکاؤں تین چاتاں تکلیف ہے اے بوری نہیں چا سکتا کنج کو کام کرے زندگی نہ جی بڑی ٹھیک ٹھاک سی گزر رہی تھی نہ کوئی پریشانی نہ کوئی سیاپا بس اپنی بکریوں کے ساتھ جنگل چلا جاتا تھا دن میں بکریاں چارو اپنے دوستوں کے ساتھ میچ کھیلو کدے کدے ویڈیو ہال بھی چلا جاتا تھا فلمیں دیکھنے آج دیوگن بڑا پسند تھا جی میرے کو اردو تھوڑی اچھی نہ ہو تو معاف کرنا سارے بولتے ہیں میں گلابی اردو بولتا ہوں بے فکرہ ہو کے دریا کے ایک طرف سے گٹیاں اٹھا کے دوسری طرف مارتا تھا جی اور دیکھتا تھا کہ پانی کے اوپر سے چلتی ہوئی گٹی پار ہوگی کہ نہیں اور ہر بار تھوڑے سے فاصلے سے رہ جاتی تھی مگر اس بات سے میں پریشان نہیں ہوتا تھا کیونکہ گٹی دوسرے کنارے کے پاس جا کر رہ جاتی تھی تو لگتا تھا اتنا فاصلہ طے ہو گیا تو پار بھی ہو جائے گی اور شام کو رامشا چاچا کی دکان کے باہر ریڈیو پر کرکٹ میچ سننا بھی بڑا اچھا لگتا تھا مگر ایک بات کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ سارے پاکستان کے لیے کیوں دعائیں کرتے ہیں جہاں تک مجھے پتہ ہے ہم ہندوستان میں رہتے ہیں مگر جو بھی ہو جیت ہندوستان کی ہو یا پاکستان کی مزہ بڑا آتا تھا جناب آپ یہاں پہ ایک راؤنڈ روز لگاتے ہیں کوئی بات نہیں اجیت صاحب آپ آ گئے ہیں خوف ہی خوف ہوگا بیٹا ٹھیک ہے اوئے چھوٹے جناب جا بوتل لے کے ایک اوئے ادھر آ اوئے کیا جناب یہاں کے مولویوں نے تو بند کر دیا یہاں کا ٹھیکہ اب تو کون سے لانا پڑے گا اوئے مادر چوت پتھر مارتے ہو اے بہن چوت گالی دیتے ہو وعلیکم السلام سنا کل تیرے علاقے میں کوئی پتھراؤ ہوا یار پتھراؤ نہیں یہ بچے بول رہے تھے یار پتہ نہیں بچے ایسے مکھول کرتے رہتے ہیں اچھا میری فوٹو تیار ہوگی بھائی دیکھتا ہوں بھیا آج مت بولنا کہ فوٹوز ریڈی نہیں ہیں نا جی آپ کی فوٹو تو رات کو ہی نکال کے رکھ دی تھی میں نے ہاں یہ لیجیے تھینک یو بھائی جی یہ کون تھی دفعہ ہو جا بھائی ماسٹر صاحب کی بیٹی ہے وہ کالج میں پڑھتی ہے اور تیرے جیسو کے منہ نہیں لگنے لگی میں تو ایسے مکھول میں پوچھ رہا تھا جی وہ میری فوٹو بھائی لے لے جا جی وہ میرے پیسے تو دے جا کوٹھے
ਹੀ ਲੈਣਾ ਏ ਮਿੱਤਰਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲਣ ਤਾਂ ਆ ਜਾਵਾਂ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਏ ਛਿੱਤਰਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲਣ ਤਾਂ ਆ ਜਾਵਾਂ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਏ ਛਿੱਤਰਾਂ ਤੋਂ जी, मैं? हाँ हाँ तू इधर आ। मैं? जी, ओ डकिया ना। हाँ जी। तो वही है ना जो कल रियाज की शादी में घूर घूर के देख रहा था? हाँ जी, नहीं जी। क्या हाँ जी नहीं जी? झूठ बोलता है। नहीं देख रहा था? अच्छा छोड़। ये बता, मैं कैसी लग रही हूँ? दोस्त बनेगा मेरा? नाम क्या है जी आपका? चांदनी। मैं लतीफ। जिंदगी का ना जैसे तख्त पलट गया था जी। लंगूर के मुंह में अंगूर ये सुना था। इस बात को हकीकत होते पहली बार देख रहा था। एक परी आ गई थी जी जिंदगी में। जो दोस्त सड़क पर चलते हुए मजाक उड़ाते थे अब वो इज्जत करने लगे थे। बड़ा अच्छा लगने लगा था जी। कभी कभी घूमने जाते थे बाज़ार में, सारे लोग घूर घूर के देखते थे। उसे शायद अजीब लगता था लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लगता था। वैसे तो ना जी झूठ नहीं मारा मैंने कभी ज़िंदगी में, मगर पहली बार मारा। जब दोस्त पूछते थे तो थोड़ी सी कहानियाँ मैंने भी बना के सुना दी। बड़ा अच्छा लगता था जी। पकड़ लिया था मेरे को, मैं भी पीछे काटने वाला था, पकड़ के टालिया उसको ज़मीन पर। बेचारी ने चेहरे का रंग ही उड़ गया था। बोलने लगे कि शादी करूँगी तो तुझी से करूँगी। बताओ अच्छा एक बात बता जी, कभी किसी लड़की को चिट्ठी भेजी है? मुझे तीसरी क्लास में भेजी थी एक बार, तो चिट्ठी मास्टरनी के हाथ लग गई। मास्टरनी ने इतना मारा कि दोबारा स्कूल की शक्ल ही नहीं देखी। है तो स्कूल गए जी? अब नहीं, पर तुम बकरवाल लोग तो घूमते रहते हो ना, कभी इधर कभी उधर। नहीं जी, वो मेरे अबू ने ना घर ले लिया। वो बोलते हैं कि एक ही तो ज़िंदगी है, अगर उसको भी अच्छे से ना जिया तो क्या फ़ायदा। उन्हें जी पहले भी हम जाते थे फ्री वाले स्कूल में, आंगनवाड़ी बोलते हैं जैसे, दाखिला नहीं होता जी वहाँ पर, बस तख्ती बस्ता उठाओ और चले जाओ स्कूल। पर स्कूल भी बहुत अच्छे होते हैं जी, पढ़ो ना पढ़ो पास कर देते हैं, साथ में खाना फ्री। मुझे तो खुद पता नहीं चला कि मैं तीसरी क्लास तक कैसे पहुंच गया। क्या हुआ जी? नहीं कुछ नहीं। और अगर पढ़ लेता तो क्या बनता? मैं तो जी पुलिस वाला ही बनूंगा। मतलब तीसरी क्लास वाले बन जाते हैं पुलिस वाले? हाँ जी क्यों नहीं, वो आजकल मुजाहिदीनों के ख़िलाफ़ जो भर्ती हो रही है ना, एसपी बोलते हैं जैसे, 1500 रुपये महीना, और अगर किसी मुजाहिद को मार दे तो तरक्की अलग से मिल जाती है। खैर छोड़, ये बता तुम मेरे लिए क्या कर सकता है? आपके लिए तो पुलिस वाला ही बनूंगा जी। पुलिस वाला जी? पर मुझे तो मुजाहिदीन बड़े पसंद है, बनेगा? शकल देख अपनी। ओए उल्लू दे पठिया जल्दी करना,
लकड़ियां चुक के इधरों उधर नहीं रख सी है, तेरे अंदर ताकत कुछ आ सी है, जल्दी कर शाबाश शेर बन के भर्ती होना है ना। यासिर भी अब जाऊं, वो मेरी बकरी भाई कुछ नहीं होने लगा तेरी बकरियों को, जा शाबाश लकड़ियां उठा, चल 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 जा। यासिर भी एक बात पूछनी थी। हाँ पूछो पूछो। ये मुजाहिदीन कैसे बनते हैं? वाह यार लतीफ है, तेरी तो आयश यार। हमें देख ले, बीए पास आदमी हूँ, ना नौकरी मिली ना लड़की, ये बंदूक उठाए फिरते रहते हैं इन्हीं जंगलों में। और तू तीसरी फेल आदमी, ये डीला सा बदलने के बकरियाँ चराता रहता है सारे दिन, और बफलियाज की सबसे खूबसूरत लड़की तेरे से प्यार करती है। ना हो कैसा जाता है ऐसा, मतलब ना शक्ल देखी ना कल। उम्मीद में अभी शक्ल का मजाक ना उड़ाओ, अभी सीरियस हूँ मैं। अच्छा भाई हम भी सीरियस हो जाते हैं, ना जवाल कौन सा हो गया जो इस मंदी सी शक्ल को और मंदा करके बैठा है। फारूक भाई वो बोलती है कि उसे मुजाहिदीन बड़े अच्छे लगते हैं और मैं उसके लिए मुजाहिद बन जाऊँ। उसको सच में मुजाहिद पसंद है? हाँ ना, मतलब जन्नतुल फिरदौस में दाखिल होने का मौका तो मिल गया तुझे, साथ में परी फ्री। वाह यार, चल अक्का से बात कराता हूँ तेरी, बन जा मुजाहिद, इसे मुँह लटकाने वाला क्या है। मुझे नहीं बनना मुजाहिद उम्मीद भाई। क्यों? वो यासिर भाई है ना अपने, वो बोलते हैं कि मुजाहिद रंडियों की पैदाइश होते हैं, हराम के जने होते हैं, बच्चों पे जुल्म करते हैं। वो कहते हैं कि अगर उनका बस चले ना, सारे मुजाहिदों को लाइन में लगा कर ना एक साथ कत्ल कर दें सबका। एक तो आप लोग इस तरह की शक्लें ना बनाया करो, आपकी शक्लें देखकर ना बच्चे भी डर जाते हैं। आपने मदद करनी है करो, नहीं तो मैं ये चला। ठहरे, तू दोस्त ना होता ना तो गोली मार देता तुझे अभी। चल ठीक है, करूँगा मदद तेरी, मगर बदले में अपने उस यासिर भाई से ज़रूर मिलाना। हाँ जी मिलवा दूँगा। चल ठीक है। ओ यार सुना है कि सुरन कोट में जिम खाना खुला है। जिम खाना? वो अंग्रेजी मशीनें होती है वहाँ पे। हाँ। तो मैं जम्मू में बीए कर रहा था ना, वहाँ जाता था, कसरत किया कर वहाँ, बड़ा मज़ा आता है। बॉडी बन गई तेरी फिर तो कोई मसला ही नहीं रहेगा। मगर रमेश भाई मैं वो यासिर भाई की दुकान पर लकड़ियाँ उठाता हूँ तो मेरी कसरत हो ही जाती है ना वहाँ पे। और डंगर, कसरत करने के कोई तौर तरीके होते हैं, ऐसा नहीं लकड़ उठाने से बन जाती बॉडी, समझा? अच्छा जी। क्या कर रहा है, क्या कर रहा है तू, ऐसे करते हैं और छोड़े। और ये बता तू पहन के क्या है, ट्राउजर पहना कर मेरी तरह, वो देख पीछे देख, चल चल छोड़ लेट जा वहां, छोड़ जल्दी लेट जा। अस्सलामुअलैकुम फिरदौस भाई। वालेकुम। और तू कहाँ आ रहा है? आज जिम बंद है और कुछ दिनों के लिए बंद ही रहेगी। मगर क्यों फिरदौस भाई? सारे पत्थर मारने गए। पत्थर मारने गए किसे? अरे यार मौलाना साहब ने कहा है कि हिंदुस्तानी आर्मी को कश्मीर से निकालना है, अब तो भाई यही करना है, रोज सड़कों पर जाओ और पत्थर मारो। हट जरा। क्या बात कर रहे हो फिरदौस भाई, जो आर्मी गोली बारूदों से नहीं डरती उसे पत्थरों से भगाओगे? तुझे मैं नहीं समझा सकता, नहीं भाई कुछ दिन के लिए जिम बंद है और तू भी नहीं आएगा, मैं भी नहीं आऊँगा, समझा? आप भी पत्थर मारने जाओगे? ओ हाँ भाई मैं भी जाऊँगा पत्थर मारने। आपको डर नहीं लगेगा? सुना आर्मी वाले तो टोवा कुटते हैं वहाँ। सुन मोहल्ले वाले ना सारे मुझे नाबर्द करते हैं, कहते हैं कि तू कुछ नहीं कर सकता, अब मैं पत्थर नहीं मारूंगा, मैं पत्थर मारने वालों को पीछे खड़े रहूँगा। सुना है 50-50 रुपये मिलते हैं रोज़,
चल ठीक है जा। बड़ी अजीब अजीब सी बातें होने लगी थी। लोग सड़कों पर निकल आते थे पत्थर मारने के लिए, फिर आर्मी की गोलियां चलती थी। इस सारे किस्से में ये समझ नहीं आता था कौन सही है और कौन गलत। आपके लिए ना गानों की कैसेट लाया था जी। कैसेट जी? इसमें ना जी अजय देवगन के सारे गाने भरवा दिए मैंने। कुमार सानू, कुमार सानू के गाने। वो रियाजी ने ना कोड मारा होगा फिर, वो ना अजय देवगन की फोटो लगा के किसी और के गाने भेजता है। सुन, गाने कुमार सानू गाता है और होंठ हिलाता है अजय देवगन। हाँ जी हाँ जी। अच्छा जी अच्छा चल चलो थैंक यू। सुन लक्ष्मी माँ से ना बहुत देर से देखो रो रही, जल्दी से जा खाना सबको खिला ले। जा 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 जा। आप गाने सुन लेना जी। हाँ जी। क्या चक्कर है, क्यों इस बेचारे को घुमा रही है? तुझे बड़ा तरस आ रहा है? और नहीं तो क्या, वसीम और तेरे झगड़े के बीच में इसको क्यों ला रही है? सुन अच्छा है ना, जल बुन रहा होगा। और पता है उसके साथ ना फोटो खिंचवा के भेज दी मैंने। हाय रब्बा, तू कितनी कमीनी है। होना पड़ता बेटा, वरना ये मर जाता ना, सारी उम्र लड़कियों को ना अपने पैरों के नीचे रखते। खैर छोड़, तू नहीं समझी, चल। आसिया को देखा, उसको समझ ही नहीं आ रहा था। सुन ले यार, क्या हो गया, इतनी क्या नाराजगी है? सुन दफा हो जा मेरी नजर सामने से, कंजर किसके पास है ना। जरूरत थी यार उस तो फोटो खिंचवाने की। सुन मेरी मर्जी और जो मेरा मन करेगा मैं वही करूंगी, समझा? मान जाना यार, इतनी क्या नाराजगी हुई? मान जाना, पता है एक महीने बाद अपनी बुद्धि दिखा रहा है, मोटरसाइकिल के आगे हाथ में बड़ा हीरो बना घूमता है। नहीं मानेगी ना? नहीं। अब तू देख मैं क्या करता हूँ उस पर। तुझे जो करना है कर, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। सुनो बात कर इससे। ओए इधर आ, तेरा नाम लतीफ है? हाँ जी मैं ही हूँ। ओ तू तू फटो खिंचाई, तू चांदनी ना फटो, तू चांदनी, तू चांदनी फटो खिंचाई। तू फटो से चांदनी, तू फटो से चांदनी। भैया गरीब बंदा है, उसको क्यों मार रहे हो? तेरी नीमत है तू भैया, साला क्यों मार रहे हो भाई? एक मिनट पीछे नीमत पे साला भैया, बस भाई तू बकरवाल साला, तू मारेगा चांदनी तू भैया। चांदनी छड्डा कर देनु बस बस ले आ जाओ। ओए था कौन वो, शक्ल वकल देखी उसकी? मेज भाई पहले ही थप्पड़ में होश उड़ गए थे, ये जरा सी देखी थी वो भी भूल गया। गांव का था, बाहर का था, कुछ तो देखा होगा। कुछ भी याद नहीं। मैं चांदनी ने चिट्ठी भेजी। चांदनी की चिट्ठी? ₹2 दो भाई, ₹2। और जिसने चिट्ठी दी उसने नहीं दी क्या? दा कसम उसने एक पैसा नहीं दिया। यार मेरे पास तो नहीं है, फारूक तेरे पास है? देखना पड़ेगा। नहीं मेरे कौन देगा? अका आपके पास ₹2 तो होंगे, बच्चा है दे दो। अल्लाह के बंदो कुछ तो हो खाओ, अब पैसे भी आका देगा? दिन दाड़े बेहयाई, ये लड़कियों की चिट्ठियां और कुछ तो लिहाज रखो। लिहाज किया तभी तो आपसे ₹2 मांग रहा हूँ, वरना बाकी उसे मैं ₹4 लेता हूँ। देख क्या रही हो आप? तो बच्चे तेरी शक्ल देख के दे रहा हूँ, लो दे उसे। और अब दिखना नहीं है यहाँ मुझे, अब चिट्ठी भी मेरे सामने ही पढ़ोगे
अब कुछ हया नहीं रही है आप में। कैसा चाहते तो नहीं है हम, पर अभी खाना खा रहे ना तो कहाँ जाएंगे आप, बैठ जाइए यहीं पे आप भी। आप तो इसके साथ तबाह हो रहोगे, अल्लाह आपको तबाह करने वाला है, आपने तो तबाह होना ही होना है और इन सबको तबाह करके रखोगे साथ में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हैरियत से हूँ और उम्मीद है आप भी है बिल्कुल हैरियत से होंगे। आपसे मिलने का दिल तो बड़ा करता है मगर क्या करूँ, बड़ी मुसीबत हो गई है, मेरे घर में सबको पता चल गया है और कल मेरे अबू ने मुझे फांस से मारा भी है और सख्त तौर आपसे मिलने के लिए मना किया है और अब हम कुछ दिन तक नहीं मिलेंगे। उम्मीद है आप इस बात पर गौर फरमाएंगे। आपकी और सिर्फ आपकी चांदनी। अच्छा तो ये बात है, जिसने तुझे मारा था ना वो इसका बाप होगा, और अगर बाप ही तेरे खिलाफ है फिर तो कुछ हो नहीं सकता। अच्छा सुन, एक ही चारा है, देखा भाई काम पे। मुजाहिद बन जा। नहीं नहीं फारूक भाई, अच्छी बात क्या करो, मुजाहिद नहीं बनना मुझे। और सुन मेरी बात, उसे मुजाहिद वैसे ही बड़े पसंद है और जैसे उसके बाप को पता चलेगा कि तू मुजाहिद है तो डर के मारो तेरे रास्ते में नहीं आएगा ना, समझ यार। नहीं नहीं उम्मीद भाई, मुझे नहीं समझना, मुजाहिद नहीं बनना मुझे, मैं जा रहा हूँ। सुन तो सही, असली का नहीं झूठी मूठी का बन जा। क्यों उम्मीद भाई? झूठी मूठी का उससे क्या होगा, उससे क्या होगा। और सुन मेरी बात, मुजाहिद से वैसे ही सब लोग डरते हैं, जैसे तू बंदूक लेके उसके घर के अंदर घुसेगा और सबको साफ साफ कह देगा कि तेरे और उसके रास्ते में जो कोई भी आया तो तू पूरे खानदान को उड़ा देगा, तो सब तेरे रास्ते से बाहर। मुझे डर लगता है उम्मीद भाई, मैं नहीं बनूंगा मुझे। वो इसमें डरने वाला क्या है, हम सब है ना तेरे साथ, और अक्का भी तो मदद करेंगे हमारी। हाँ अक्का भी तो मदद करेंगे हमारी। अक्का और इस खबीज की मदद, इसकी तो शक्ल देखता हूँ और दिन को खाना खाने को नहीं मिलता है, और ऐसा खबीज जिस दिन आए उस दिन काला कपड़ा लेके आया करो, मेरी आंखों के आगे पट्टी बांध दिया करो। ये खबीज सूर का बच्चा पता नहीं कहाँ से आ गया, इसने पूरे माहौल को खराब कर दिया है, ये तो खुद तो बर्बाद था और आपको भी बर्बाद करके जाएगा। ये आइंदा इसको मैं देखना नहीं चाहता हूँ, ये सूर का बच्चा है, खंजीर कहीं का, ऐसे बंदे को गधे के ऊपर चढ़वा के काले काली कालिख लगानी चाहिए। जब हम किसी के घर में जाते हैं तो लोग उसके बारे में मर जाते हैं, पहली बार ऐसा कर देता है किसी के घर में जाते हैं वो भी तेरी वजह से। कोई बात नहीं आता, जो अच्छे लोग होते हैं ना उनके साथ कभी बुरा नहीं होता, और आपको डरने की क्या ज़रूरत है, मैं हूँ ना आपके साथ। कोई कुत्ता वत्ता तो नहीं होगा उनके घर पर? और तू अब आका है हमारा, तड़रक थोड़ी, सीना तान के चल। ओ मैंने पापा को पकड़ लिया, आप बात करिए। मेरी जान आपने बोला था ना मुजाहिद बन जाऊं, मैं बन गया। अबू जान क्यों अपने होने वाले जमाई को परेशान करते हो? अब अगर चांदनी को मुझसे मिलने से रोका ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, जानते हो कौन हूं मैं? ओए पता कौन हूं मैं? आका है हमारे, ये कहें तो गोली भी चला दो। नहीं नहीं नहीं, जानते हो किसने भेजा है मुझे? जनाब ओसामा बिन लादेन। और हाँ 21 तारीख के बाद फिर आऊँगा, क्योंकि 21 तारीख को हमारे आका जनाब ओसामा बिन लादेन बहुत ही बड़ा काम करने वाले हैं। वीडियो रिकॉर्ड होगी, बंद कर इसको।
दिखाओ अब्बू मैं खाना लगाती हूँ चांदनी के घर वालों को डराने वाली बात अब्बू को पता चल गई। उस दिन अब्बू ने बहुत मारा। यासिर भाई को अभी ये बात पता नहीं थी, पता चलने वाली थी। क्योंकि 21 तारीख को हमारे रहनुमा ओसामा बिन लादेन एक बहुत बड़ा काम करने वाले। तो ये है आदमी, तो बड़ा खतरनाक है ये। शक्ल देखिए इसकी, शक्ल लोहमड़ी है ये लोहमड़ी, लेकिन देखो कितना चालाक है ये। इतने आसानी से हाथ में नहीं आएगा, मैं बोल रहा हूँ, समझ रहे हो आप? और अगर हाथ में आ भी गया ना, इतनी आसानी से कुछ नहीं बताएगा। इसे तो हमें जिंदा पकड़ना होगा ताकि हमें ये पता चल सके कि लादेन कहाँ है, समझ रहे हो? इस साले को तो मैं ही पकड़ूंगा, पक्का है वो। रहमान भाई आप जाके गाड़ी निकलवाइए, ठीक है? भाग ले बेटा भाग ले। ओए तेरा दिमाग फिर गया है? तेरे को पता भी है लादेन कौन है? अगर लड़की के बाप ने शिकायत कर दी ना तो तेरी वो हालत होगी जो तू सोच नहीं सकता। यासिर भाई वो हमीद भाई ने बोला था खतरनाक लगना चाहिए, तो इसीलिए मैं चपेड़ मारूंगा। खतरनाक लगना चाहिए, तेरे को बहुत बार बोला मैंने इन हरामखोरों से ना दूर रहा कर, ये खुद तो डूबेंगे, तो रहने दे यार। समझा मेरी बात? और कुत्ते की मौत मरेंगे ये, और तेरे को भी साथ में ले मरेंगे, समझा मेरी बात? उल्लू का पट्ठा ना हो तो, अगर आर्मी वालों को पता लग गया ना तो इतनी गोली मारेंगे जितने तेरे सिर पर बाल भी नहीं खोते। छोड़ यार, रख देता हूँ तू, मैं खुद ही कर लूँगा। और मेरे को एक बात बता, ये 21 तारीख को क्या करने वाला तू बड़ा? ओ, कुछ नहीं यासिर भाई, वो 21 तारीख को उसका पेपर होता है ना, तो उसको परेशान नहीं करना चाहता तब तक। हाँ तो मेरे को परेशान कर, रबला बास्ता तू दफा हो इधर से, ठीक है? मैं ये लकड़ियाँ लुकड़ी ना किसी और से उठवा लूँगा, चल निकल इधर से, चल। ठीक है जैसे आपकी मर्जी। वो यासिर भाई, रियाज ने ना नई दुकान खोली है फोटो की, तो मैं सोच रहा था आपके साथ फोटो खिंचवा के ना अपने कमरे में लगवा लूँ। नहीं नहीं मेरे को नहीं कि तेरे साथ फोटो फाटो खिंचवानी, तू जाके ना अपने भी मुद्दे आई रुझे के साथ उन्हीं के साथ खिंचवा, समझा मेरी बात? चल निकल इधर से। ठीक है जाता हूँ, गुस्सा क्यों होते हो? नहीं गुस्सा गुस्सा होने वाली बात नहीं, चल तू निकल, मेरे को नहीं खिंचवानी। जा ना यार दफा हो, निकल इधर। जितना पुलिस सिखाना है उतना ही चलना, एक्स्ट्रा बिल्कुल नहीं चलना, बिल्कुल भी साहब ना बहुत गुस्से वाले, थोड़ा जल्दी चल जल्दी। जय हिंदुस्तान साहब। अबे कितनी बार बोला है तुझे, जय हिंदुस्तान नहीं होता है, जय हिंद होता है क्या? जय जय हिंद, जय हिंद। हाँ बोलो साहब। ये देखो ना मैं कितने बड़े वाले मौलवी लेके आया हूँ, ये आपको ना उर्दू सिखाएंगे। क्या उर्दू? मुझे क्या उर्दू सीखने की जरूरत पड़ गई बे? सर डीएसपी साहब की सख्त हिदायत है कि आपको उर्दू सिखाई जाए। अच्छा। अपना आवाम से बातचीत करने में ना आसानी रहेगी। अच्छा ठीक है, आ जा भाई, हमें भी सिखा दे थोड़ी उर्दू। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। ना मेरा तारुफ है मौलाना फिरदौस अहमद, आपकी उर्दू सीखने के बाद यहाँ के नौजवानों में नई उर्ज, नया जोश, नया जलजला, नया वलवला, नई इज्जत मिलेगी। नहीं माने जी जनाब। अबे तू कहाँ भाग रहा है, बैठ यहाँ पे, आज ही पूरी उर्दू सिखा देगा ये। नहीं जनाब, मैं तो ये कह रहा था कि मैं जिम चलाता हूँ, उर्दू तो आपको मेरी बहन सिखाएगी, बुलाऊं क्या? वो शुरू से सिखाएगी आपको। अच्छा बहन? हाँ बुला उसको। सर बहन बहुत अच्छी उर्दू सिखाती है, मैंने भी थोड़ी तेरी उसी से सीखी है। क्या बात है, साईं जल्दी करो, बारिश आई, जल्दी करियो। ओ जल्दी भाइयो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, क्या हाल है? क्या भैया? चाचा ये क्या पढ़े करें अखबार में? लोग अखबार में कोई फोटो आया हुआ है किसी मिलिटेंट कोई की तारीख नाल कोई बड़ो कांड करने वालों है, गवर्नमेंट ने इनाम भी उसको रखे हुआ। तो छोड़ तू अपनों तोड़ो जाइयो, बिछी काटी का बचा छोड़ दे गलों। चल चल तू अपनों काम कर, इन्हें क्या लगे इस तलक तक।
और तुझे दबू लेकर तू नुकसान करके मेरा नुकसान कर बड़ी नुकसान करके आ गया बोरी आ गया अमित भाई वो मेरी फोटो लग गई अखबार में मैं मारा गया मैं गरीब मारा गया मैं मारा गया भाई ठंड रख हुआ क्या है कौन सा फोटो कौन सा बोल दे कि मैं बहुत ही बड़ा मिलिटेंट बन गया क्या मगर तूने तो बताया नहीं मुझे खुद अभी पता चला मारा गया मारा गया सारा काम खराब कर दिया सारा का सारा काम बिगाड़ दिया तुम लोगों ने अबे किसने कहा था उसकी खबर अखबार में छापने को अब डुबक के बैठ गया होगा कहीं गुफा में जाकर ढूंढ लो अभी बात करते हो जब दिल में आता है बंदूक उठा लिया जब दिल में आता है गोली चला ली अबे दिमाग भी चलाया करो है कि नहीं यहां पे अबे बताओ तुम लोग को ले तुम्हारे छुट्टी चाहिए ना छुट्टी आए दिन छुट्टी चाहिए अबे हिल्ला वसिल्ला कर लिया करो कुछ हमेशा के लिए तुम्हारी छुट्टी करवा दूं ये देख शरीर पाल रखे बदन देख इसका कैसा हो रहा इतनी चर्बी इनके शरीर पे नहीं है जितनी इनके दिमागों में भरी हुई है काम कर लिया करो कुछ काम लादेन को आप कितने साल से पकड़ने की कोशिश कर रहे हो हाथ में आया ये भी सला उसी का चेला है इतनी आसानी से हाथ में नहीं आएगा ये क्या जरूरत थी उसकी फोटो छापने की अबे हम रात दिन इतनी मेहनत कर रहे अबे हमारी फोटो छाप लो अबे साहब इतनी दूर से आए इनकी फोटो छाप लो हमारी छाप लो कोई उसकी छापी अरे वो पिछवाड़े में गोली दागेगा तेरे समझ गया तेरी लाश कम से कम 15-20 दिन के बाद मिलेगी कीड़े चल जाएंगे इसमें कीड़े बदबू उठ जाएगी अच्छा एक बात सुनो एक नई रिपोर्ट तैयार करवाओ और उसमें लिखो कि जो पिछली खबर हमने छापी थी ना वो बिल्कुल गलत थी 21 तारीख को ऐसा कुछ नहीं होने वाला है तो आप बेफिक्र रहे और इस बार रिपोर्ट सही से लिखना ओए बात क्यों नहीं मानते साहब की सर आप ही को ऑर्डर था इतनी दूर से हमने अपने फुद्दू भाई साहब बुलाए हुए चुप हाँ चलो गुज्जू साले मुझे सिखाते हैं चलो अब साहब के लिए कोई मुर्गा वर्गा कटाओ देसी मुर्गा थके हुए बेचारे ओ सर जी हाँ। वेजिटेरियन हूँ मैं अरे वेजिटेरियन में आता है देसी मुर्गा नॉन वेज में तो इधर बकरे बकरे हलाल होते हैं अच्छा जी हाँ हाँ थैंक यू सो मच जी थैंक यू अच्छा अच्छा चलो दफा हो जाओ अच्छा सुनो आप वो नाम बता रहे थे मुझे कौन था वो जो उसको ट्रेनिंग दे रहा था यासिर करके नाम है साहब कुछ आरा चलाता है यासिर भाई अच्छा कहाँ मिलेगा वो अभी अरे वो आप मेरे पे छोड़ दो उसको तो साले को आरे में जाके ठोकेंगे छोड़ो आप जनाब एक मिनट अस्सलाम वालेकुम सर बहन उर्दू ये अच्छा, मोल अच्छा। मोल भी क्या नाम है आपका जी खालिदा उर्दू आप ही को सीखना है हाँ जी जी चले कहाँ उर्दू सीखने अच्छा अच्छा ठीक है अच्छे से सिखाना वालेकुम सलाम जनाब खबर बहुत बुरी है पूरे इलाके में आपका डर ही नहीं है सुना है कि नया मुजाहिद आया है और ये भी सुना है कि उसामा का खास बंदा है वो हर साल उसामा उससे मिलता है और जनाब सरकार ने जो इनाम आपके सर पे रखा था ना उससे दुगना उसके सर पे रखा है और हैरत की बात तो ये है कि मेरी जिम में भी आता था और मुझे नहीं पता था कि कितना खतरनाक इंसान है वो लतीफ नाम है उसका जनाब या अल्लाह क्या क्या नज़ारे दिखाएगा जिस फरिश्ते को देखने के ख्वाब देख रहा था उससे मिलाने के लिए दूसरे फरिश्ते को भेज दिया कुर्बान जाऊं तुम्हारी नियमतों पर अब लतीफ़ ही मिलाएगा हमें उसामा बिन लादेन से ज़रा हम भी तो मिल लें
ले आ उसे। लतीफे वैसे भी तेरे पीछे ना बहुत सारी एजेंसी और पुलिस पड़ी है, और मरने से कम तू कुछ तो कर जा यार। मरने के बाद जन्नत तो मिलेगी तुम्हें कम से कम। मैं कहता हूँ एक बार जहाद के लिए तो वापस जा। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ ملاقات کا شرف عطا ہوا۔ ہمارا نام کرش انڈیا ہے اور ہم لشکر طیبہ سے تعلق رکھتے ہیں، اور آپ حزب المجاہدین کے لطیف حسین ہیں۔ دیکھیے، آپ کو اس طرح سے اٹھا لانے کے لیے ہم معافی چاہتے ہیں، لیکن آپ سے ملنا بہت ضروری تھا۔ لیکن ہمیں تعجب بھی ہو رہا ہے اور فخر بھی کہ آپ کے تعلقات القاعدہ کے سب سے بڑے رہنما جناب اسامہ بن لادن کے ساتھ ہیں۔ دیکھیں، ہمیں آپ سے کچھ نہیں چاہیے، بس ایک بار جناب اسامہ سے ہماری ملاقات کرا دیجیے۔ अबे हट जा यार, देखो कितनी बार बोला मारते कैसे हैं। तुझे मार मार के तो ये भी मर गया, अब तू बताएगा या मैं खुद को गोली मार दूं। ओए हट, मैं इसकी वजह से खुद को गोली मारेगा और इससे मरवा रहा है? जनावर ऐसी रिश्वत इसे भी खिला दिया कर, खुद का पेट फुला के खड़ा है। अच्छा ये बता, ओसामा कहाँ मिलेगा? कौन ओसामा? ओसामा तेरा मामा लादेन। लादेन? हाँ, ओसामा बिन लादेन। चल बता कहाँ मिलेगा। जनाब जनाब उसका तो मुझे कैसे पता होगा, उसका तो जॉर्ज बुश को भी नहीं पता। अबे जोक मार रहा है, जोक मार रहा है। यहाँ पे जी लिखा है, जी लिखा है। सब जी मतलब बे ये देख रहा है, ये कहां तक की खबर ला गई। अच्छा छोड़। अच्छा ये बता, ये साला लतीफ कहां मिलेगा? लतीफ? क्या हुआ, क्या किया साला लतीफ ने? जनाब वो बहुत अच्छा लड़का है, बहुत सीधा सीधा, बकरियां चराता है, सब माफ कर दो। अबे साले तेरे को मैं इंट्रोडक्शन पूछने आया हूँ यहाँ पे लतीफ का? नहीं ना, मैंने क्या पूछा, लतीफ कहां मिलेगा? आपने नहीं सुना, उसको तो उठा के ले गया। अबे तेरा सब कुछ क्रश कर दूंगा मैं, सब कुछ तोड़ ताड़ के। इतना एक मिनट, एक मिनट तुझे यानी माने या जनाब आपको ही बता, यही बताएगा सब कुछ, यही बताएगा सब कुछ। वो तस्करे तोबा का जनाब बहुत बड़ा मिलिटेंट है। ये तस्करे तोबा, तोबा मांगेगा तू, तोबा मांगेगा तू मेरे से। मार मार साले को, मार थोड़ा और मार। सारी खबरें हैं इसके पास, सबसे रिश्ते बना के रखे हैं इसने, नाजुक रिश्ते हैं इसके सबसे। कुछ नहीं पता, मुझे माफ कर दो जनाब, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे माफ कर दो। मैं आपके पांव पड़ता हूं, मुझे माफ कर दो, माफ कर दो, मैंने कुछ नहीं किया, सब माफ कर दो। ऊपर से ऑर्डर है रहमान भाई, अगर हम 5-6 दिन में कुछ कर पाए तो बहुत अच्छा है, वरना हमें गोली मारनी पड़ेगी। मार दे साले, ठीक है? गोलियां बहुत है हमारे पास। चांदनी तू जानती है तूने क्या किया है? क्या किया मैंने? वो सीबीआई ऑफिसर जिसे मैं उर्दू सिखाने के लिए जाती हूँ, वो यहाँ लतीफ को पकड़ने के लिए आया है। बेचारा लतीफ मुसीबत में फंस गया। हाय रब्बा, खालिद अब मुझे क्या पता था लड़का इतनी बड़ी बेवकूफ़ी करेगा। अब मैं क्या करूँगी? अब्बू ने भी सख्त हिदायत दी इस मसले से दूर रहने की, वरना हम बहुत बुरा फंस जाएंगे। अब सोच क्या रही है, कुछ कर। सुनना, तेरी तो उनसे जान पहचान है ना,
मैं तो कुछ नहीं कर सकती, लेकिन तू तो कर सकती है ना। कितनी बेशर्म है ना तू, उसको फंसा के। खालिदा मुझे सुना देना सब बाद में, लेकिन प्लीज अभी सिचुएशन को संभाल ले यार। ठीक है, कुछ सोचती हूँ, कुछ करती हूँ। तो समझ गया आप? जी सर, जा सकते हैं। ओके सर। वो सर वो सर वो लतीफ है ना जिसको आप पकड़ के लाए हो, मुजाहिदीन नहीं है वो बेचारा, तो सीधा साधा बकरियां चारने वाला लड़का है सर। वो मेरी सहेली है ना, बहुत प्यार करता है उससे, उसी के चक्कर में झूठ मूठ का मुजाहिदीन बन गया। सर सर प्लीज आप उसे छोड़ दें, वो मुजाहिदीन नहीं है, वो बहुत सीधा साधा है। नहीं माने, मुझे एक बात समझ में नहीं आती, कोई आदमी, कोई औरत, कोई बच्चा उसके खिलाफ कुछ बोलने के लिए रेडी नहीं है, ऐसा क्या जादू कर दिया उस छोकरे ने? एना तुम पकड़ी ने मारिश। बाकी सब छोड़ो, तुम खुद उनकी तरफदारी कर रही हो। सर मैं तो ले हूं पण उर्दू सीखी गयो। देखो एक बात सुनो, सबसे पहले प्यार और दिल लगी अपनी जगह पर है, लेकिन मेरे लिए मेरा देश सबसे पहले है, समझ रहे हो? तो मैं नहीं चाहता कि मेरे काम में कोई चूचा करे, समझ रहे आप? और हाँ, खाना खा के जाना। और मारो थोड़ा सा। जनाब गोली मत चलाना। जनाब ये लोग कह रहे हैं, ये लोग आपको कुछ नहीं करेंगे, ये लोग चाहते हैं कि आप लतीफ को इधर ही छोड़ के चला जाओ। ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि यही मुझे मेरे आका ओसामा से मिला है। इसे बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चले जाए। अगर आप मर जाओगे तो ओसामा से कैसे मिलोगे? खुदा मिलाएगा मुझे इस फरिश्ते के जरिए। देखो क्रश इंडिया भाई, आपको कुछ तो गलत फहमी हुई है, आप गलत इंसान को उठा कर लाए हो, सही आदमी तो ये है, ये सदा। अरे कुछ बोला ना तो ये मारे ना मारे मैं तुझे यही मार दूंगा। यही है सारी की सारी गलती, इसकी सारी गलती। अरे ये किसे उठा लाए भाई? देखो हम यहाँ किसी को नुकसान पहुंचाने नहीं आए, ये लड़का बेकसूर, ऐसे छोड़ दो वरना गोलियां चल जाएंगी। अक्का बिल्कुल सही कह रहे, ये बिल्कुल बेकसूर है, इसका किसी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अरे इसे तो बंदूक चलाना तक नहीं आता। अभी ये कौन है बे? देखो थर्ड पार्टी भाई, मैं भी तो यही बोल रहा हूँ कि ये लतीफ बिल्कुल शरीफ है, सारी गलती यासिर भाई की है, सारी की सारी गलती। लेकिन एक क्रश इंडिया पे मान नहीं रहे यासिर भाई। हाँ ये यासिर भाई सबसे खतरनाक आदमी है, इसने हमारी पूरी कौम को गालियां दी है, और सबसे ज्यादा तो आपकी तंजीम को, आपकी। लतीफ पता ना क्या क्या बोला इसने? हाँ, इन्होंने बोला था इन्होंने बोला था कि मुजाहिद जो होते हैं हराम के जने होते हैं, रंडियों की पैदाइश होते हैं, इनका बस चले तो सबको लाइन में लगा के ना सबका कत्ल कर दे एक साथ, बोला था। अरे इस लतीफ को छोड़ो और इस हराम के जने यासिर को पकड़ो। अबे गोलियां क्यों चला रहे हो बे? कुमार
जल्दी करना। चला गया। ओ पले बंद हो गया भैया। ओ का ठीक है? ओ खबर सारी ने कहा बड़ी के करे वो। ओ जल्दी कर। हां चाचू क्यों गयो? क्यों बंद हो गयो टीवी? ओ पूरा ही बंद हो गया, क्या हो गया? ओ लतीफे बंद हो गया टीवी। अल्लाह आयरा क्या कर रहा तू मुझे पे? जल्दी कर जल्दी। ओ क्या कर रहा है? जल्दी कर जल्दी कर। नहीं आयो तो कुछ भी। ओ किधर गया है? ओ मेरा की हाल क्या है? ओ क्या कर रहा? ओ जल्दी कर जल्दी कर जल्दी। अल्लाह ए आ आ गए सेनानी और सामाजिक कार्यकर्ता। बिल्कुल देखिए। और बस पकड़ के खड़े रहो। ठीक है ठीक है। सारा कुछ वापस ठीक हो गया था। अगले ही दिन खबर आ गई कि मेरी फोटो गलती से लगा दी थी अखबार में। पुलिस ने ऐलान भी कर दिया था। मेरे घर वापस आने के बाद कोई नहीं आया पूछने, न पुलिस न CBI। मुझे समझ आ गया कि किसी को कुछ पता नहीं चला। मुझे नहीं पता उस दिन के बाद क्रश इंडिया का क्या हुआ। सारा कुछ ठीक था मगर कुछ नई चीज़ें होने लगी थी। अब शाम को कर्फ्यू लग जाता था। शाम को 6 बजे के बाद अगर कोई भी घर से बाहर जाए तो उसे गोली भी मार सकते थे। ये बड़ी अजीब अजीब चीज़ें हो रही थी अब यहाँ। वैसे तो यासिर भाई का हमारे घर में आना जाना बहुत था, अबू जी के पुराने दोस्त जो थे, लेकिन पता नहीं क्यों मैंने जब भी यासिर भाई से मिलने की कोशिश की वो मुझसे बात नहीं करते थे। यासिर भाई मुझसे बात क्यों नहीं करते थे ये मैं समझ नहीं पाया। मगर एक मुसीबत अभी भी थी। चांदनी से मिलना आसान नहीं था, लेकिन मुझे कुछ भी करके चांदनी से मिलना था। चांदनी से मिलने के लिए उसके घर के पास भी गया मगर वो दिखी नहीं। मेरा चांदनी से मिलना बहुत ज़रूरी था, उसके लिए मुझे अमित भाई से मिलना पड़ता। मगर उस दिन के बाद अमित भाई से मिलने कभी नहीं गया था। मैं अमित भाई से मिलने जंगल पहुंचा। सुना था उन्होंने भी अब अपने ठिकाने ऊपर पहाड़ियों की तरफ ले लिए हैं। हालात जो ख़राब हो गए थे। अमित भाई ने मुझसे बिना कुछ पूछे मुझे गले से लगा लिया। दोस्त थे, समझ गए होंगे कि मैं डर गया था। अस्सलाम वालेकुम साहब, अब क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ है बेटा, और कुछ होना भी नहीं चाहिए, समझा? जी। उस साले लतीफ को कुछ बताया तो नहीं तूने? नहीं नहीं साहब, मेरी बात नहीं होती उससे। पक्का? नहीं बात नहीं होती मेरी। कुछ मत बताना, समझा? ये भाई बकरा सा मुंह लेके तू आरा चला ना, तेरी गर्दन पे आरा चलवा दूंगा मैं। जानता नहीं तू अभी मुझे? मेरी वर्दी पे स्टार नहीं है, सिर पर टोपी है। मुझे बोलने दे थोड़ा अभी। और सुन, उसे पता नहीं चलना चाहिए कि हम उसका पीछा कर रहे, समझा? उस साले को तो मैं ना खुफिया रास के साथ पकड़ूंगा, समझ गया? ऊपर ऊपर देख, समझा? अरे अभी चल, अभी चल, अभी इधर इधर ही मारेगा उसको। चल। मन तो नहीं हो रहा तुझे छोड़ने का, लेकिन छोड़ रहा साहब कह रहे तो। ऊपर कर, ऊपर कर। एक तू वैसी बड़ी मुश्किल से इन मुसीबतों से निकला, अब फिर किसी मुसीबत में ना फंस जाना। और आजकल लात बहुत खराब है वैसे भी, इसलिए मैं तेरे साथ हाथ हो नहीं पाऊंगा, पर रहूंगा हमेशा तेरे साथ। संभाल के जाना और इसका ख्याल रखना, जान है मेरी। मीत भाई आएगी ना वो? क्यों नहीं आएगी यार, अपनी जंग से ज़्यादा ना मुझे तेरी कहानी की फिक्र है। चिट्ठी भेज दी थी मैंने उसको, वो आएगी। तू जा। ठीक है मीत भाई, चलता हूँ मैं फिर। बेफिक्र जा तू। ओ डेंजर आदमी है ये। हाँ हाँ, बच के रहने से खतरनाक है। इसका पूरा कवरेज ले, समझा? पूरा कवर तो पूरा कर रखा है। इस साले को ना पूरे सबूत के साथ पकड़ूंगा यार। ये पूरा कवरेज है, दिखा दिखा कैसे आ रहे। ओ डेंजर, जल्दी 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 पीछे पीछे। वैसे भी तू चल नहीं सकता उतना ज्यादा, बहुत डेंजर आदमी है ये। पूरा पूरा कवरेज ले साले का, गन के साथ ले उसका पूरा। कितनी बड़ी वाली गन ले रहा है।
बुरा ओ खुदा ओ खुदा ओ खुदा मेरे को वाटर प्रूफ जैकेट पहनवा दो, वाटर प्रूफ जैकेट पहनवा दो जिसमें गोली लग के उधर को घूम जा। मेरी शर्मगाह में गोली मार देता हूँ, मुझे बचा लो। आदमी आदमी बड़ा खतरनाक है, आगे से ध्यान रखना, आगे से एसटीएफ या आर्मी को साथ में लेके आना। मेरी जैकेट का ध्यान रखो, वाटर प्रूफ जैकेट। इधर कपड़े के जैकेट पहननी है वाटर प्रूफ के बाद। क्या ड्रामा मचाया तूने? क्या हुआ जी? क्या हुआ जी पूछा, तुझे नहीं पता क्या हुआ? सुन, मैंने तुझसे कोई डरती शर्ती नहीं, वो तो उस दिन अब्बू थे ना, इसलिए मैं कुछ बोली नहीं। ये बंदूक पकड़ के घूम रहा, तुझे मिलिटेंट बन रहा है क्या? तुझे पता भी है? मिलिटेंट नहीं, मुजाहिदीन बोलते हैं जी। मुजाहिदीन? आप ही ने बोला था कि मुजाहिदीन बन जा, तो बन गया। लतीफ, आपको अच्छा नहीं लगा? मैं मजाक कर रही थी, बेवकूफ है तू। खैर छोड़। सुनो जी, कब मिलेंगे आप? लतीफ सुन, मुझे नहीं लगता अब हम मिल पाएंगे, पर मैं कोशिश करूँगी हफ्ते में एक बार हम मिलें। ओके, जैसे आपकी मर्जी। तू ध्यान रखना जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। आपसे कुछ बात करनी है। आजा लतीफे, लतीफे बैठ। अरे बैठ, डर मत यार, इतने भी बुरे इंसान नहीं हैं हम। बोल, क्या कहना चाहता है आज? वो मुझे शुक्रिया बोलना था जी आपको। अरे शुक्रिया किस बात का लतीफे, हम भी तो इंसान हैं यार, मैंने भी मोहब्बत की थी और उसी से शादी की है, लेकिन जब जहाद के लिए निकला ना तो वो बेवकूफ़ पता क्या बोलती है, क्या जहाद कर रहे हो आप, कौन रोकता है आपको नमाज पढ़ने से, कौन रोकता है आपको अजान देने से, लेकिन लेकिन उस बेवकूफ़ को क्या पता है कि कश्मीर में छोटी छोटी बच्चियों के साथ, बहनों के साथ ज़बरदस्ती इज्जत कैसे लूटते हैं, वो छोटी छोटी बच्चियों के साथ, उनकी इज्जतों के साथ कैसे खेलते हैं। वो बेवकूफ़ नहीं समझेगी। पता है जब मैं आया था ना जहाद के लिए, तो मेरी बेटी 1 साल की थी, आज वो 5 साल की हो गई हो। तो आपका मन नहीं करता अपने बच्ची से मिलने का? यार मन तो बहुत करता है, लेकिन पता नहीं क्या। अका, मुझे पता है मैं क्या करना है। लतीफे आज दूसरी बार डर लग रहा है मुझे, एक पहली बार लगा था जब तुम्हारे साथ ड्रामा करने गए थे, और एक आज। एक बात बोलूँ? बोलना। उस दिन भी काम अच्छा ही हुआ था और आज भी अच्छा ही होगा इंशाल्लाह। यार अच्छा ही होना चाहिए। अच्छा ये वाला शीशेर शीशेर
मेरा बच्चा। कपड़े? हाँ कपड़े। और क्या चाहिए? चप्पल। चप्पल चाहिए? नादिया समझने की कोशिश करो, जहाँ किस्मत वालों को करने क्यों मिलता है। मुझे कुछ नहीं सुनना, और वैसे भी मुझे तो यही समझ नहीं आ रहा कि तुम्हें किस तरह की आज़ादी चाहिए। क्या कभी किसी ने हमें नमाज पढ़ने से रोका, या फिर कभी किसी ने हमें ईद मनाने से रोका, या कभी किसी ने हमें कोई रोज़ा रखने से रोका है? ये पहले से कश्मीर जो है ना हिंदुस्तान का नहीं था, और हिंदुस्तानियों ने ज़बरदस्ती कब्जा करके रखा है यहाँ पे। कश्मीर तो पहले कश्मीरी पंडितों का था ना, उनका क्या, उन्हें भी तो यहाँ से निकाला गया। और वैसे भी कश्मीर कोई देश नहीं था, बल्कि एक रियासत ही थी। कश्मीरी पंडित अपनी मर्जी से यहाँ से गए थे, वो अपनी मर्जी से कश्मीर को छोड़ के गए। देखो, मैं एक पढ़ी लिखी लड़की हूँ, और मैं अपने हक के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। हक की बात कर रही हो तुम? जहाँ पे 200 लड़कियों की इज्जत लूटी गई, और लाखों लोग जो है नौजवान जिनका पता ही नहीं है, और यूपी बिहार से आके लोग हमसे आइडेंटिटी मांगते हैं, उस हक की बात कर रही हो तुम? देखो, मैं कुछ ज्यादा नहीं जानती, मैं बस इतना जानती हूँ कि हमारा एक छोटा सा घर है, एक छोटी सी बच्ची है। मेरे बारे में ना सही, कम से कम हमारी छोटी बच्ची के बारे में तो सोचो। मैं कौन होता हूँ इस बच्ची के बारे में सोचने के लिए? इसके बारे में तो वही सोचेगा जिसने हम सबको पैदा किया है। मेरा काम है जहाद, और मैं जहाद करने जाऊंगा। अगर तुमने ये फैसला ले ही लिया है, तो ये भी समझ लो मेरा जिहाद मेरी बच्ची को पालना है। हेलो हेलो हेलो, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन? हेलो, तारिक बोल रहा हूँ। बहुत बार सोचा क्या आपको फोन करूँ, पर कहीं हिम्मत नहीं हुई। जब निकला था दिल में पत्थर लेके निकला था, लेकिन क्या करता, आज आज इन बच्चों ने हिम्मत दी तो सोचा आपको फोन कर ही लेता हूँ। क्या हाल है मेरी बेटी का? ठीक, सकते हो? हाँ, हाँ यार, एक बार जरूर मिलने आऊंगा तुमसे, बेटी को भी साथ लाना। जी। अब हम तुम्हें बताएगा हम कौन होती। हमारा नाम इस्माइल इसाक है, हम अलकायदा से हैं, और अब तुम हमें बताएगी कि लतीफ कहाँ होती। अलकायदा?
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बैठिए हुजूर, क्या चाहिए आपको? हमें लतीफ चाहिए। लतीफ नहीं मिल सकता आपको? बस इस कलाम, मेरा मतलब है कि वो है नहीं जो आप उसे समझ रहे हैं। ये मुझे लगता है उसकी सखी लगती है, इसको काबू करो, लतीफ खुद काबू में आ जाएगा। नहीं, ये तो मजाक कर रहा है। लतीफ क्यों नहीं मिलेगा आपको? जरूर मिलेगा, बोलना। क्यों चाहिए लतीफ आपको? उस शख्स ने हमारे रहनुमा ओसामा बिन लादेन का नाम मिलाकर उसे खराब किया है, और हमारे रहनुमा चाहते हैं कि वो अपने हाथों से उसे मार दे। देखिए, लतीफ को तो हम मारने नहीं देंगे, लेकिन एक काम कर सकते हैं, उसे माफीनामा जरूर ले सकते हैं। ठीक है, फिर पकड़ के लाओ उसे, उसकी वीडियो सीडी बनाते हैं जिसमें वो कबूल करेगा कि मेरा कोई ताल्लुक नहीं है ओसामा बिन लादेन से, और वो सीडी मैं पूरी दुनिया को दिखाऊंगा। उन्हें ये पता चले कि हमारे शहीदी फौज लल्लू नहीं होते हैं। बस यही सब सच है, यकीन मानना लतीफ। मुझे नहीं पता था कि मेरा छोटा सा मजाक इतना बड़ा मसला पैदा कर देगा। तुम इतनी बुरी तरह से फंस जाओगे। शायद अब हम कभी ना मिले। हो सके तो मुझे माफ कर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। फैन इंता मुश्किल है? हाँ जी। अलकायदा से इस्माइल इसाक आए हैं, उन्होंने तुम्हें बुलाया है। फैन रो, यल्ला रो, सुरा सुरा। उस दिन तो जैसे लगा कि मेरी जान ही निकल जाएगी। 1990 की फिल्मों की तरह कुछ गुंडे मेरे घर तक आ चुके थे, और जैसे उन फिल्मों की हीरोइन अपने कमरे में बड़ी बड़ी अपने आशिक से मिलने को तड़पती थी, वैसे ही मैं अपनी ज़िंदगी के लिए तड़प रहा था। मगर 1990 की फिल्मों की तरह एक अच्छी बात और भी थी, मेरे कमरे में भी खिड़की थी।
ओ ये क्या कर रही है? जरा इसको बांध रहा हूँ, ये भागता बहुत। ओ हम इतनी दूर से आए लतीफ को लेने के लिए, हम हर हालत में लतीफ को लेके जाएंगे। नहीं यार नहीं, लतीफ को तुम नहीं लेके जा सकते हो। बीच का रास्ता कोई निकालना पड़ेगा। बीच का रास्ता रहने दीजिए जनाब, मुझे लतीफ हर हाल में चाहिए। यही एक रास्ता है कि मैं अपने आका ओसामा बिन लादेन से मिलूं। वो तो शहीद हो गए। क्या? कब? मैंने अखबारों में पढ़ा। ओए अल्लाह, यानी हमारा ख्वाब ख्वाब ही रह गया। ये सही बोलती है, फिर हम यहाँ क्या करने आए हैं? आपको ये भी नहीं पता आप यहाँ करने क्या आए हैं? आपने तो कहा था आपको ओसामा ने भेजा है। कोई ओसामा बिन लादेन ने नहीं भेजा है, हम तो यहीं क्या है अफगानिस्तान में दुकान चला रहे हैं बंदूकों की। ये सारे मेरे वर्कर हैं, बंदूक बेचते हैं वहां पे। हम तो इस शख्स को सबक सिखाने आए थे। तुम्हारे जैसे लोगों की वजह से ये तंजीमें बदनाम होती है, और तुम लोगों ने पूरे देश में तंजीमों को बदनाम करके रखा है। ओए अब तो मर गया, अब क्या फायदा है बोलने का। ओ नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ओए मेरे मिलने का वक्त आ गया और वो दुनिया से रुखसत हो गए। अभी तुमने ये खबर कब सुनी? यही 6 महीने पहले। ओ खुदा के बंदे, ओ पिछले महीने उन्होंने एक नया वीडियो बनाया था जिसमें उन्होंने अमेरिका को धमकी दी थी। ओए तुमने मेरा दिल तोड़ दिया और इसने जोड़ दिया, लेकिन हम इस खबीज को लेके जाएंगे। इस मासूम बच्चे की कुर्बानी दोगे तुम? आएगा मासूम बच्चा है ये? नहीं, इस बच्चे को तुम नहीं लेके जा सकते। क्यों नहीं लेके जाएंगे? इस मासूम की कुर्बानी दोगे तुम? किस बात की कुर्बानी है? ये मासूम है? हाँ। आएगा मासूम है? ओ इसको मैं लेके जाऊंगा, मुझे उसामा से मिलना है। मैं ले जाऊंगा, मैं लेके दिखाओ, मैं ले जाऊंगा, मैं लेके जाऊंगा, मैं लेके जाऊंगा, लेके देखो, मैं लेके जाऊंगा। इस मासूम को कोई नहीं लेके जाऊंगा। ओए रहने दो कुर्बानी, कुर्बानी तुम्हारा धंधा, तुम्हारा कारोबार, इसको मैं लेके जाऊंगा। तुम इसको धंधा कराओगे मासूम बच्चे को? धंधा कराएगा, दुकान पे काम करेगा। कोई नहीं लेके जाऊंगा, मैं लेके जाऊंगा। अरे तैयार रहो, जब तक हमारी तंजीम है ऐसे कोई नहीं ले जाकर। आपकी तंजीम को मैं जानता हूं, तंजीम सबसे बड़ी तंजीम है, मैं लश्कर चलाता हूं, मैं सब गलत तंजीम है। स्टॉप, अच्छा सुन, ये क्रश इंडिया कहाँ है और ये लतीफ को कहाँ लेकर गए? मैं नहीं जानता, नहीं जानता। ए, मार इसको। रुक रुक, हमें मारने मरवाने में तू आगे रहता है। सुन तू ये बता दो, हम तू ये मार नहीं सकते, तुझसे रिश्ता इतना नाजुक है, इसलिए हमारी मजबूरी का फायदा मत उठा। बता दे शादी में नया बहनों ही ढूंढने गया था? ट्रेनिंग जिम में ट्रेनिंग किसको दे रहा है? बता दे, बता। नहीं जानता, नहीं जानता। पकड़िए, नहीं जानता तू, नहीं जानता। अरे अल्लाह का वास्ता, ना कर ना कर ना कर, बता दो। मैं जानता हूँ उसे कहाँ ले गए। पूरी तैयारी हो गई है? सब रेडी है। पक्का? गुड, याद रखना साला एक भी बच के नहीं जाना चाहिए, समझे? एक भी नहीं बचेगा साला, आज सबको ढेर कर देंगे। जनाब जंग पे निकलने से पहले मुझे वाटर प्रूफ जैकेट चाहिए। अच्छा सब मिलेगा तुझे, पहले इनको एक गन दो। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है? खालिदा की अच्छी वाली दोस्त है। मेरा नाम चांदनी है, वो मुझे खालिदा ने सब बताया। सर लतीफ बेकसूर है। देखो मैडम, आप जो कोई भी हो, कौन बेकसूर है और कौन नहीं है वो हमें अच्छे से पता है। हम अपने तरीके से काम कर रहे, वैसे भी उसकी वजह से आज यहाँ पर लश्कर और अलकायदा तक पहुँच चुके हैं। इससे पहले कि ये साले सब लोग इस जन्नत जैसी खूबसूरत जगह को अफगानिस्तान बना दे, हमें इन्हें मानना होगा। सब मेरी वजह से उल्टा सीधा हो गया है। देखिए मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं कह सकती, पर आपसे एक गुजारिश है, अगर आप उसे पकड़ ही रहे हैं तो कोशिश करिएगा कि
कि उसे जिंदा पकड़ें। मैडम आपको पता है इस पुंछ में और बफलियाज में कितने मिलिटेंट्स हैं? आपकी सोच से भी ज्यादा। इन जाहिलों को बेवकूफ बनाकर जन्नत के सपने दिखाकर यहाँ पे बेच दिया जाता है मासूमों की जान लेने के लिए, और ये साले सब के सब चले भी आते हैं। और वैसे भी आपके कुरान में लिखा है ना कि जब एक मासूम की मौत होती है तो पूरी इंसानियत मरती है, तो मार दिया इन्होंने इंसानियत को, और अब इनका जन्नत जाने का वक्त आ गया है। और वैसे भी मैं 21 तारीख का और इंतज़ार नहीं कर सकता। मेरे पास ये आखिरी मौका था। एक और गुजारिश है, अगर आप उससे मिलते हैं या वो आपको जिंदा मिलता है तो मेरी तरफ से आखिरी बार उसे माफ़ी ज़रूर मांग लीजिएगा। इतना तो कर सकते हैं ना आप? यही बना था इसे? यस यस।
गोलियां चला वे। Yeah.
मैं तो चला जन्नत है मगर तुम्हे जैसे कंजर को इतनी जल्दी जन्नत मिलनी नहीं चाहिए. देख देख सारी बंदूकें उठा के उनकी तरफ तान दे. लगेगा कि हम सब अभी जिंदा हैं. पास नहीं आएंगे. मुझे डर लगता है. अच्छा मुजाहिद नहीं बन पाया. मुजाहिदीन नहीं, तू तो मेरा पुलिस वाला है. चल क्या रहा है बे? कोई है कि नहीं वहां पे? जनाब कोई तेज से वहां से फायर किया है. मुझे लगता है हमें आगे बढ़ना चाहिए. नहीं नहीं, थोड़ा देर वेट करो फिर हम चलते हैं. ओके जनाब.